इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि खरगोश को दिवाली के तेज पटाखों से कैसे बचाएं। क्योंकि फ्रेंड्स तो दिवाली आने वाली है और इस अवसर पर बहुत सारे लोग पटाखे फोड़ते हैं। हालांकि ये हार्मफुल होता है, फिर भी लोग ऐसा करते हैं। और जैसा कि हम सभी लोग जानते भी हैं कि खरगोश बहुत ही नाजुक जानवर होता है और तेज आवाज़ों से खरगोश डर जाता है। यहाँ तक कि बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ों पर कभी कभी खरगोश को हार्ट अटैक आ जाता है और फिर उसकी मौत भी हो सकती है। तो इसलिए फ्रेंड्स अपने प्यारे से बनी को इन तेज़ आवाज़ों से बचाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को 6 ऐसे टिप्स बताने वाली हूँ जिन्हें अगर आप फॉलो करते हैं तो आप अपने प्यारे से बनी को दिवाली के पटाखों से सेफ रख सकते हैं। वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जान लेते हैं उन 6 टिप्स के बारे में। टिप नंबर 1, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आपको इसे ज़रूर फॉलो करना है, और वो ये है कि आपको खुद ही अपने घर में पटाखे नहीं फोड़ने हैं। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके घर में प्यारा सा बनी है तो ये हरकत बिल्कुल भी ना करें। अगर घर में ही पटाखे फोड़े जाएंगे तो यकीनन आपका खरगोश डर जाएगा। तो इस बात का स्पेशली आप लोगों को ध्यान रखना है कि घर में पटाखे बिल्कुल नहीं फोड़ने हैं। टिप नंबर 2 वो ये है कि खरगोश को खाली रूम में बिल्कुल भी ना रखें। आपने देखा होगा कि जो रूम खाली होता है उसमें आवाज़ें ज़्यादा गूंजती हैं। तो आपको इसी बात का ध्यान रखना है कि खरगोश को एकदम खाली रूम में ना रखें। जिस रूम में बहुत सारा सामान भरा हुआ हो उसी रूम में अपने बनी को रखें। ऐसा करने से आवाज़ें थोड़ी कम आएंगी और आपका बनी थोड़ा कम डरेगा। टिप नंबर 3, ये वाला भी टिप बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसे भी फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वो ये है कि थोड़ी थोड़ी देर में अपने बनी को चेक करते रहें कि कहीं वह बहुत ज़्यादा डर तो नहीं गया है। अगर आपका बनी बहुत ज़्यादा डर गया है तो उसे अपने पास बिठाएं, उसके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करें, उसकी पेटिंग करें और उसे फील कराएं कि वह अकेला नहीं है, आप उसके साथ हैं। टिप नंबर 3, अपने खरगोश को थोड़ी थोड़ी देर में कुछ ना कुछ खाने को देते रहें और कोशिश करें कि आपका बनी बेड के नीचे ही ज़्यादा रहे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि बेड के नीचे आवाज़ें थोड़ी कम आती हैं। टिप नंबर 5, कि घर के सारे खिड़की और दरवाज़ों को बंद रखें। जब तक दिवाली के पटाखे जलते रहें खिड़की दरवाजे बिल्कुल भी ना खोलें, क्योंकि खिड़की दरवाजे खुलने से आवाज़ें तेज़ आने लगेंगी। टिप नंबर 6, दिवाली के बाद भी अपने खरगोश को बाहर के माहौल में ना रखें। कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि दिवाली के बाद हमारा जो वातावरण होता है वो इतना ज़्यादा दूषित हो जाता है कि वह इंसानों के लिए तो हार्मफुल होता ही है, जानवरों के लिए भी हार्मफुल होता है। तो कोशिश करें कि दिवाली के बाद भी खरगोश को बाहर की हवा ना लगने दें, उसे बंद रूम में ही रखें। तो फ्रेंड्स ये कुछ छोटे छोटे से टिप्स थे जिन्हें फॉलो करके आप बहुत हद तक अपने बनी को इन तेज पटाखों की आवाज़ से बचा सकते हैं। वीडियो में बस इतना ही। ये छोटी सी जानकारी आप लोगों को पसंद आई या नहीं कमेंट करके ज़रूर बताना। पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं अगली किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।